ਦੀ ਮਾਲਕ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕਈਆਂ ਦੇ ਤਾਈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰਮੰਤਰ ਬਖਸ਼ਿਆ ਔਰ ਕਈਆਂ ਨੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰਮੰਤਰ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਭਵਜਲ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਹੋ ਨਿਬੜੇ। ਲਿਖਿਆ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਰੇ ਗਿਣੇ ਜਾਤ ਹੈ ਤੇਰੇ ਤਾਰੇ ਨਾ ਗਨਾਤ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਅਸਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਪਰ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਤਾਰੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਨੀਚਾਂ ਤੋਂ ਨੀਚ ਤਾਰ ਦਿੱਤੇ। ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਨੇ ਸੱਜਣ ਠੱਗ ਵਰਗੇ ਕੌਡੇ ਰਾਕਸ਼ ਵਰਗਿਆਂ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਡਾਕਟਰ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਦੀਨ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮਾਲਕ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਵੇ ਨਦੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਗੁਰਮਤਿ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਬੁੱਢੇ ਨੂੰ ਨਾਮਦਾਨ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਤੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰਮੰਤਰ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਿਆ ਕਰ ਭਵਜਲ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਤਰ ਜਾਵੇਗਾ। ਉਹ ਪਹਿਲਾ ਬੁੱਢਾ ਸੀ ਜਿਹਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਸੋਂ ਨਾਮਦਾਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਲੋਕ ਸੁਧਾਰਿਆ। ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਉਹਦਾ ਅੰਤਮ ਵੇਲਾ ਆਇਆ ਡਾਕਟਰ ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਜਮਦੂਤ ਆਏ ਔਰ ਜਮਦੂਤਾਂ ਨੇ ਉਹ ਬੁੱਢੇ ਨੂੰ ਫੜਿਆ ਕਠਿਨ ਤਾੜਨਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਧਰਮਰਾਜੇ ਦੀ ਪੁਰੀ ਵਿੱਚ ਲੈ ਗਏ। ਧਰਮਰਾਜੇ ਨੇ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਚਿੱਠਾ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਉਹਨੇ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਵੀ ਇਹਨੇ ਕਦੇ ਕੋਈ ਚੱਜ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸ਼ਾਹੂਕਾਰ ਸੀ, ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਵਿਆਜ ਲੈਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟ ਲੁੱਟ ਕੇ ਖਾਧਾ ਏ। ਸਜ਼ਾ ਕੀਤੀ ਵੀ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਰਕਾਂ ਦੇ ਖੂਹ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟ ਦਿਓ, ਉੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਜਾ ਕਰਕੇ ਭਾਰੀ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਦਿਓ। ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਜਮਦੂਤ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤਿਆਰ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਧਰਮਰਾਜੇ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮਗਰੋਂ ਆਉਂਦਾ ਏ, ਉਹ ਪਹਿਲੋਂ ਹੀ ਬਾਹੋਂ ਫੜ ਕਰਕੇ ਤੇ ਲੈ ਤੁਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਚਲੋ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜਮਦੂਤ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਵੀ ਚਲੋ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਰਕਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸੁੱਟਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਇਹਨੂੰ ਤਾੜਨਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਲੈ ਤੁਰੇ, ਜਦੋਂ ਨਰਕਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਗਏ ਨਰਕ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਠੰਡੇ ਹੋ ਗਏ, ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਿਹੜੇ ਨਰਕਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹਾਏ ਹਾਏ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਇਹ ਪਾਪੀ ਕਰਮ ਕਮਾਵ ਦੇ ਕਰਦੇ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਨਾਨਕ ਜੋ ਮਥਨ ਮਾਧਾਨੀਆਂ ਤੇ ਉਹ ਮਥੇ ਧਰਮ ਰਾਏ। ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਮਧਾਣੀ ਰਿੜਕਣਾ ਫੇਰਦੀ ਆ ਨਾ, ਇਦਾਂ ਨਰਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਪੀਆਂ ਨੂੰ ਮਧਾਣੇ ਫਿਰਦੇ ਹਨ, ਇਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਤਾੜਨਾਵਾਂ ਨਸੀਬ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ। ਨਰਕ ਠੰਡੇ ਹੋ ਗਏ। ਜਮਦੂਤ ਜਦੋਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕਰਕੇ ਪਿਛਾਂ ਨੂੰ ਮੁੜਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਰਕ ਫੇਰ ਤਪਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਬੁੱਢੇ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਨਰਕਾਂ ਵੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਨਰਕ ਠੰਡੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਕਦੇ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਪੁੰਨੀ ਬੰਦਾ ਨਰਕਾਂ ਵੱਲ ਨੂੰ ਆ ਜਾਵੇ। ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਵੀ ਨਰਕ ਠੰਡੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਿਰੇ ਦਾ ਪਾਪੀ ਬੰਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਨਰਕਾਂ ਵੱਲ ਨੂੰ ਲਿਆਏ ਆ ਤੇ ਨਰਕ ਠੰਡੇ ਹੋ ਗਏ, ਤੇ ਅਜਬੋ ਗਰੀਬ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਹ ਬੁੱਢੇ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਧਰਮਰਾਜੇ ਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਗਏ। ਉਧਰ ਧਰਮਰਾਜੇ ਦਾ ਤਖ਼ਤ ਵੀ ਐ ਕੰਬਦਾ ਪਿਆ ਏ, ਡੋਲਦਾ ਪਿਆ ਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ,
ਜਦੋਂ ਇਹ ਪਾਪੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਰਕਾਂ ਵੱਲ ਨੂੰ ਖੜਦੇ ਆ, ਨਰਕ ਠੰਡੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਥੋਂ ਹਾਏ ਹਾਏ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਣੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਬਚਣਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਰਾਜ ਭਾਗ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਬੁੱਢੇ ਨੂੰ ਸਵਰਗਾਂ ਦੇ ਰਾਹੇ ਪਾ ਦਿਓ, ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਰਾਹੇ ਪਾ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਓ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਬੁੱਢੇ ਨੂੰ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਰਾਹੇ ਪਾਇਆ, ਚੱਲ ਕਰਕੇ ਧਰਮ ਰਾਜੇ ਦੇ ਕੋਲ ਆਏ। ਜਮਦੂਤ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦੱਸੋ, ਅੱਜ ਇੱਕ ਪਾਪੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਨਰਕ ਕਿਵੇਂ ਠੰਡੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ? ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਵੀ ਰਾਜੇ ਜਨਕ ਨੇ ਨਰਕ ਠੰਡੇ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਇੱਕ ਪਾਪੀ ਨੇ ਨਰਕ ਠੰਡੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਪਲਟ ਗਏ ਹਨ। ਅੱਗੇ ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਪਾਪ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਨਰਕਾਂ ਚ ਸੁੱਟਦੇ ਸਾ, ਜਿਹਨੇ ਪੁੰਨ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਸਵਰਗਾਂ ਵੱਲ ਨੂੰ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਸੱਚਖੰਡ ਵੱਲ ਤੋਰਦੇ ਸਾਂ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਣਾ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਪਾਪ ਕੀਤਾ ਕਿੰਨੇ ਪੁੰਨ ਕੀਤਾ, ਆਪ ਨਰਾਇਣ ਕਲਾ ਧਾਰ ਜਗ ਮੈਂ ਪਰਵਰਿਓ, ਨਰਾਇਣ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚਲਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾਨਕ ਰੂਪ ਹੋ ਕਰਕੇ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਇਹ ਵੇਖਣਾ ਏ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜਿਹਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤੋਂ ਨਾਮਦਾਨ ਲਿਆ ਏ, ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਰਾਹੇ ਪਾ ਦੇਣਾ ਏ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਬਦਲ ਗਏ ਨੇ। ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਪੰਜਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਮੈਂ ਮੂਰਖ ਕੀ ਕੇਤਕ ਬਾਤ ਹੈ ਕੋਟ ਪਰਾਧੀ ਤਰਿਆ ਰੇ, ਗੁਰ ਨਾਨਕ ਜਿਨ ਸੁਣਿਆ ਪੇਖਿਆ ਸੇ ਫਿਰ ਗਰਭਾਸ ਨਾ ਪਰਿਆ ਰੇ। ਜਿਹਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਨਾਮਦਾਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਜਾਂ ਜਪਿਆ ਹੈ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਨਰਕਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾ ਕੇ ਪੈਂਦਾ, ਉਹ ਗਰਭ ਜੂਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਆਪ ਬਚਣਾ ਮੇਰੇ ਰਾਜ ਭਾਗ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣਾ, ਇਹ ਵੇਖਿਓ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਸੰਗਤ ਹੋਵੇਗੀ ਨਾ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਚੱਲ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਜਾਇਓ। ਜਿਹਨੇ ਜਿਹਨੇ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਜਿਹਨੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਸੱਚਖੰਡ ਦੇ ਮਾਰਗ ਪਾ ਦਿਓ। ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਐਸਾ ਹੈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਨਾਮਦਾਨ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਛਿਨ ਇੱਕ ਚਿੱਤ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰਮੰਤਰ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਉਹ ਵੀ ਭਵਜਲ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਤਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਮਹਾਰਾਜ ਉਹਨੂੰ ਤਾਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਬੋਲ ਨੇ, ਏਕ ਚਿੱਤ ਜੇ ਇੱਕ ਛਿਨ ਧਿਆਇਓ ਕਾਲ ਫਾਸ ਕੇ ਬੀਚ ਨਾ ਆਇਓ। ਜਿਹਨੇ ਇੱਕ ਚਿੱਤ ਇੱਕ ਛਿਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰਮੰਤਰ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਉਹਨੂੰ ਜਮਾ ਦੀ ਫਾਹੀ ਨਹੀਂ ਨਸੀਬ ਹੁੰਦੀ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਗੱਦੀ ਦੇ ਵਾਰਸ ਮਹਾਨ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਬਾਬਾ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਬਾਗ ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਜਨਮ ਸਿੱਧ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਸਨ। ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੁਭਾਵ ਸੀ, ਕੋਈ ਨਪੜਵੀ ਸਿੱਖ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਨਿਤਨੇਮ ਯਾਦ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਤੁੱਕ ਕਰਕੇ ਬਾਣੀ ਯਾਦ ਕਰਾਈ ਜਾਣੀ, ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਨਿਤਨੇਮ ਨਪੜਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਚੇਤੇ ਕਰਾ ਦਿੰਦੇ ਸਨ। ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਉਹ ਤਰਨਾ ਦਲ ਦੇ 11ਵੇਂ ਜਾਨਸ਼ੀਨ ਬਣੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਾਨ ਪਰਉਪਕਾਰੀ ਬਾਬਾ ਬਿਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਜੋ ਤਰਨਾ ਦਲ ਬਾਬਾ ਬਕਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ 12ਵੇਂ ਜਾਨਸ਼ੀਨ ਸੱਚਖੰਡ ਵਾਸੀ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਸਨ, ਸੰਤ ਗਿਆਨੀ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖ, ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਨ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਪੂਰਨ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ।
वड्डी कमाई वाले महापुरख सन। वो बाबा साधु सिंह जी दे कोलो बाणी याद कर दे सेवा दी मस्ती ज्यादा सी। भोरा साहब दी सेवा चलदी सी, बाबा बकाला साहब जाओ जिहड़ा गुरु खालसा जी नौ मंजिला भोरा साहब है ना, ओदियां नीहां बाबा बिशन सिंह साहब जी हत्थी कुटदे रहे। सेवा वाल नूं ध्यान सी ज्यादा, बाणी याद नहीं सी हुंदी, क्योंकि सेवा दी भी एक अपनी मस्ती हुंदी है। जेड़ी तुक याद करावनी वड्डे महापुरखां ने सवेरे सुननी ओ चेते भुल जानी। बाबा साधु सिंह जी उड़ कहन लगे बिशन सिंह साडा जी करदा ए भी तेनू टाहणियां ते ना फेरिए, तेरा मुढ़ दे नाल जप्पा पवा दईए। हाथ जोड़ ले कहन लगे महापुरखो मैनू नहीं पता भी मुढ़ केड़ा हुंदा ते टाहणियां केड़ियां हुंदियां, टाहणियां दे नाल भी जप्पा पवाउण वाले तुसी आप ही हो ते मुढ़ दे नाल जप्पा पवाउण वाले भी आप ही हो। बाबा साधु सिंह जी कहन लगे गुरबाणी दियां जिन्नियां तुकां ने ए टाहणियां ने पत्ते ने फुल ने और वाहिगुरु गुर मंत्र जेड़ा है ए मुढ़ है। जेड़ा वाहिगुरु गुर मंत्र दे नाल जप्पा पा लैंदा ना ओ अपना लोक ते परलोक सवार लैंदा। आखो सतनाम श्री वाहे, तू वाहिगुरु गुर मंत्र दी कमाई करिया कर, तू अपना भी भला कर करवा लवेगा ते होरना दे लई मसीहा बनेगा। ओ महापुरख ने सारी उम्र वाहिगुरु गुर मंत्र दी कमाई कीती और गुरु खालसा जी दुनिया दे विच मसीहे बने। कईयां दा उन्हां महापुरखां ने भला कीता। उन्हां दे गुरु खालसा जी ये बचन हुंदे सी जे कोई सिख सेवा दा भाव रख के मन विच छेवें पातशाह दे दरबार विच आवेगा और नाम विच बैठेगा छेवें पातशाह जी उन्हूं नरका नूं नहीं जान देणगे। आखो सतनाम श्री वाहे, नाल लेके जावांगे जिथे छेवें पातशाह साडा आसन लाउणगे उथे ही असी उस व्यक्ति दा आसन लावांगे। कहन तो भाव इन्नी नाम दी गुरु खालसा जी बरकत है, इन्नी नाम दी वडियाई है। एक महापुरख होए ने बाबा निका सिंह जी, उन्हां ने गुरु खालसा जी हरिद्वार दे विच बड़ा लम्मा समा गुरबाणी दी कथा कीती। मंदिर विच किसी ने सदना ते कहना गुरु ग्रंथ साहिब दा प्रकाश कर लो, मैं ते गुरु ग्रंथ साहिब जी दी पावन हजूरी तो बिना कथा नहीं करदा। जवाब मंदिर वालियां नूं भी नहीं देना, उन्हां नूं भी कहना भी गुरु ग्रंथ साहिब जी दी पावन हजूरी च आ जाओ, मैं सतगुरां दे हजूर बैठ करके कथा करदा। एडी बरकत वाले महान महापुरख बाबा निका सिंह जी पूरन ब्रह्म बेते हुए ने। कईयां ने गुरु खालसा जी उन्हां दे चरणां च जाके सवाल करना, उन्हां महापुरखां ने उत्तर दे करके और हिरदे विच श्रद्धा दा दीवा जगाउणा, क्योंकि गुरु खालसा जी जे हिरदे विच तर्क दी चंगियाड़ी उठ पवे ते ओह गर्क करके रख दिंदी जी। हिरदे विच श्रद्धा दा दीवा जग पवे ओ लोक ते परलोक दे विच उजाला कर दिंदा जी। महापुरख हमेशा हिरदे विच श्रद्धा दा दीवा जगाउंदे ने, ओ तर्क दी चंगियाड़ी नहीं बालदे। उन्हां महापुरखां दे कोल जिन्ने आउणा उन्हूं महापुरखां ने श्रद्धा दा उपदेश करना। इक ने आके बेनती कीती भी महापुरखो दसवें पातशाह जी दे मुख वाक ने जागत जोत जपै निस बासर एक बिना मन नायक न आने, पूरन प्रेम प्रतीत सजै व्रत गोर मड़ी मट भूल न माने। कि गुरु के खालसे ने जागदी जोत नू मनना है, गुरु के खालसे ने मड़िया नू नहीं पूजना,
गुरु के खालसे ने मसाना दे उपर जाके मत्था नहीं टेकना, गुरु के खालसे ने मड़िया दे उपर चिराग नहीं जगाने। ते महापुरखो एक पासे जदो कोई महापुरख मर जांदा है उदी लोग मड़ी बना दिंदे ने और उते जोत भी जगाउंदे ने और जेड़ी कोई अरदास करदे ने ओह अरदास भी पूरिया हुंदी है। जे मड़िया दे उपर है कुछ नहीं ते फिर प्रेमिया दी अरदास क्यों पूरी हुंदी है, उथी अरदास कौन पूरी करदा है। महापुरख कहन लगे भी संसारी लोगां दीआं मड़िया हुंदियां ने ते महापुरखां दे अंगीठे हुंदे हन। महापुरख ने जिन्नी कमाई कीती हुंदी है ना अपने जीवन दे विच सेवा सिमरन दी, जिथे महापुरख का संस्कार हुंदा है उहदे नाम सिमरन की कमाई उत्थे ही समा जांदी है और महापुरख का उत्थे आसन लग जांदा है। जेड़ा भी कोई अरदास करदा है जा करके ओ महापुरख अपनी कमाई दे बल नाल नाम दे बल दे नाल प्रेमी दी भावना नू पूरिया करके निहालो निहाल कर दिंदे ने। आखो सतनाम श्री वाहे गुरु खालसा जी, ए नाम दी वड्याई है। जिथे महापुरखां दा अंगीठा हुंदा उत्थे भी नाम दा ही प्रताप है, उत्थे भी नाम ही हुंदा है, उत्थे भी सिमरन ही हुंदा है। ओ सिमरन दे प्रताप दे नाल ही गुरु खालसा जी महापुरख भला करदे ने, आए गए प्रेमी दी भावना नू पूरिया करदे। गुरबाणी विच लिखिया नामे की वड्याई किछ कीमत कही ना जाई। नाम दी गुरु खालसा जी कीमत नहीं जी आखी जा सकदी, अदा नहीं कीती जा सकदी। नाम दी वड्याई दा कोई वार पार नहीं जे। जिन्ने भी नाम जपिया गुरु खालसा जी ओदी संसार दे विच पूजा होई। वाहो वाहो करे छेई जन सोने तिन को परजा पूजने आई। जिन्हां ने नाम जपिया उन्हां दी संसार दे विच पूजा होई और नाम दे प्रताप दे नाल उन्हां दे हिरदे गुरु खालसा जी शरशार हो गए। नाम दे प्रताप दे नाल उन्हां ने हरेक रब दे भाणे नू सिर मत्थे करके मन्या। गुरु अर्जन देव पातशाह जी का दिहाड़ा इन्हां दिनां दे विच ही आपां मनाया है। महाराज सच्चे पातशाह जी ने सुखमनी साहिब जी का पाठ गुरु खालसा जी अपनी रसना तो उच्चारण किया है। एक कवि ने लिखा है 24,000 खर्च बंदे का आमद मूल ना थीवे, जिस बंदे नो इतना घाटा सो क्यों बंदा जीवे। बंदे का खर्च गुरु खालसा जी 24,000 स्वासा का है, अठा पैरां दे विच 24 घंटिया दे विच। जेड़ा बंदा इन्हां स्वासा नू अजाई गवाई जा रहा है इन्ना घाटा बंदे नू पै रहा है उहदा गुरु खालसा जी भला किवें हो सकदा है। भले दी गल मुश्किल है, औखा है, कठिन है। गुरु अर्जन देव पातशाह जी ने सुखमनी साहब का पाठ तैयार किया है। इतिहास विच लिखिया है कि गुरु अर्जन देव जी ने जो सुखमनी साहब का पाठ तैयार करना सी ना, महाराज दो रातां दिने ते दो रात दो दिने ते दो रातां रात नूं सौ के नहीं वेख्या, भाव 48 घंटे महाराज जागदे ही रहे, दिन रात दा जागा कीता और सोचदे रहे कि कोई एहो जिहा मंत्र तैयार करिए, कोई एहो जी बाणी तैयार करिए जिस नूं पढ़ करके साडे सिखां दे 24 घंटे 8 पहर सफले हो जाण, उन्हां दा भला हो जावे। सोच विचार करन तो उपरंत आकाशवाणी होई और महाराज ने गौड़ी सुखमनी महला पंजवा आद गुर ए नमः जुगाद गुर ए नमः तो शुरू कीती
सुखमनी साहब जी की पावन बाणी और महाराज साहब जी ने सुखमनी साहब जी का पाठ उचारिया ते भाई गुरदास साहब जी ने लिखिया। जदों ये पाठ पूरा होया ते महाराज ने वचन किते ए सुखमनी साहब लोक परलोक दे पदार्थां दी दाती है, जे कोई लोक विच लोड़ होवे तां वी सुखमनी साहब दा पाठ करे, जे परलोक विच लोड़ होवे तां वी सुखमनी साहब दा पाठ करे। जेड़ा सुखमनी साहब दा पाठ करेगा ओनू लोक विच किसे पदार्थ दा घाटा नहीं रवेगा। जेड़ा सुखमनी साहब दा पाठ करेगा ओनू परलोक दे विच मैं मोक्ष बख्श करके निहाल करतार्थ करांगा, ओनू मुक्त करांगा। गुरु खालसा जी महाराज ने वचन किते भाई गुरदास ए सुखमनी साहब दे विच मैं प्रभु दा नाम परोदता है, ए नाम रूप है। प्रभु दा नाम जप लेना जां सुखमनी साहब दा पाठ कर लेना एक बराबर है। जदों महाराज साहब जी ने सुखमनी साहब दा पाठ उचारिया ना, उचारण करदिआं गुरु खालसा जी कई साके कई कौतक महाराज दे नाल बीते और महाराज साहब जी ने कई कौतक वरताए। गुरु गरीब नवाज सुखमनी साहब दा पाठ उचारदे पए ते साईं मियां मीर जी ओ चल के आ गए ते जदों महाराज साहब जी तुगल खाई ना, प्रभ की आज्ञा आत्म हितावे जीवन मुक्त सो कहावे, कि जेड़ा बंदा प्रभु दी आज्ञा नू सिर मत्थे मनदा है ओ जीवन मुक्त महापुरख हुंदा है। साईं मियां मीर कोल खलोता सी, हुण कौतक दे महाराज आप ही वरता रहे सन, आप ही चानन दा मनारा बन रहे सन। उन्हें गुरु खालसा जी आए सिर फेर के आख्या महाराज ए तुक तुसा ने गलत लिख दिती है, प्रभु दी हरेक आज्ञा नू सिर मत्थे मनना बड़ा औखा है। किसी दा पुत नौजवान चढ़ाई कर जावे आज्ञा मननी प्रभु दी बड़ी औखी है। कोई तत्ती तवी ते बहाल दवे प्रभु दी आज्ञा मननी बड़ी औखी है। गुरु गरीब नवाज जी ने मुस्कुरा के आख्या साईं ओ वेला आवेगा जदों कोई तत्ती तवी ते बवेगा और अपने मुख तो ये तुगा पढ़दा होवेगा जेड़ियां तुगा उचारण कीतियां ने, रब तैनू कोल खिच के उस बंदे दे लै जावेगा। उदों तू अपनी अखां नाल वेख लवी भी ए तुगा गलत ने कि ठीक ने। समा आवेगा किसे दे पुत जहान तो जानगे और अल्लाह दा शुक्र गुजार होवेगा, ओ वेला भी जगत वेखेगा। महाराज ने दोनों बचन किते, एक बचन ते साईं दे वेले पूरा होया, एक बचन गुरु खालसा जी दसवें पातशाह दे वेले महाराज ने करके विखाया। जदों लाहौर दे विच दीन दुनिया दे मालक तत्ती तवी ते बह गए, सिर विच गुरु खालसा जी तत्ता रेता पैंदा पिया है, ओ जेठ हाड़ दे दिन किन्नी तपश किन्नी गर्मी हुंदी है, पंजाब देश दे विच गुरु खालसा जी कपड़े पा के नहीं जे बैठा जांदा, पखे तो बिना जीवन औखा जे, लोग एसियां विच बैंदे ने। ते उदों बंद कोठड़ी दे विच गुरु खालसा जी कोई अग बाली जावे तत्ती तवी उपर बिठा देवे, फिर तत्ता रेता करके सिर विच पाई जावे, अपने नेत्रां दे सामने अंदाजा करके वेखो भी ओ वेला किड्डा औखा होवेगा। रता का हाथ गुरु खालसा जी तत्ते तवे ते लग जे जान निकल जांदी है, शरीर दे उपर गुरु खालसा जी छाले होशियाउण
और अपने मुख तो कहना तेरा किया मीठा लागे, हर नाम पदार्थ नानक मंगे, ये गल बड़ी औखी जे। गुरु अर्जन देव पातशाह जी तत्ती तवी ते बैठे ने, किसे आख्या साई तू तस्बी फेरी जाना है, माला नू तस्बी कहिंदे ने, तू तस्बी फेरी जाना है, लाहौर दे विच कहर हो रहा है, गुरु अर्जन देव पातशाह नू पापियां ने तत्ती तवी ते बाल दिता है, वो तेरी तस्बी फेरी की जांदी है, तेरा अल्लाह जपिया की जांदा है, जाके वेख नहीं तो लाहौर गर्क हो जाएगा। हुण जिहड़े महापुरख हुंदे ने ना उन्हां को ताकत हुंदियां ने गुप्त प्रगट होण दीआं, इना आखियो भी अपने कोलों ही गल आख दित्ती है, गुप्त प्रगट होए बैसा लोक रख भाओ, गुरु ग्रंथ साहिब जी दे विच तुक है, ये गुरु खालसा जी शक्ति हुंदी है, सिद्धि हुंदी है, साईं दास दे कोल सिद्धि सी, उन्हें अख दे फरके दे विच अपनी देह गुप्त करके जिथे गुरु अर्जन साहिब जी तत्ती तवी ते बैठे सी उथे जा के प्रगट कर ली। महाराज तत्ती तवी ते बैठे ने, मुख तो जप रहे ने, नेत्र बंद ने, मीठा लागे जी तेरा किया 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 महाराज जपदे पए ने। साई ने वेख्या ते साई व्याकल हो के चीका मारन लग पिया, दुहथड़ी पिटन लग पिया। किसे कवि ने लिखिया है, हो व्याकल रो पिया सी चीके ते ताही मारदा, तक क्या सतगुर पीर मियां छोड़ो प्रीति चाम से, क्या हुआ तन ताप रहा हम शांत है हर नाम से। साई की होया जे तन तपदा पिया है, साडा मन ते नाम दे नाल ठंडा होया पिया है ना। बाणी विच तुक आउंदी है, चंदन चंद ना सरद रुत, मूल ना मिटई काम शीतल थीवा नानका, जपंदड़ो हर नाम। गुरु खालसा जी ओना चंद्रमणी जे ठंडा, ओना चंद्रमा वनी जे ठंडा, जिन्ना नाम जपन दे नाल मन ठंडा हो जाता है। महाराज कहिंदे तानी तपदा पिया है ना, मन ते ठंडा है, गुस्सा ना करियो। अज गुरु खालसा जी असा ने एसी ला के जेठ हाड़ दे दिना विच अपने तन नू ते ठंडा कर लिया है, पर मन साडा दो गुणा वध तपदा पिया है। किसे दे मन विच तृष्णा है, किसे दे मन विच वैर है, किसे दे मन विच ईरखा है, किसे नू काम दी अग, किसे नू क्रोध दी अग, किसे नू लोभ दी, किसे नू हंकार दी अग साड़दी पई है, मन सड़दा पिया है। प्राणे गुरु के सिख, गुरु खालसा जी नाम दे नाल मन नू ठंडिया करन दा जतन करदे सन, तन वल उन्हां दा ध्यान नहीं सी जांदा। महाराज ने आख्या साई वेख तू कहिना सा भी प्रभु दी हरेक आग्या सिर मत्थे मननी बड़ी औखी है।
जे कोई तत्ती तवी ते बहाल दे ते करामात वखालनी पैंदी है, मनी नहीं जांदी आग्या। अज वेख उन्हां तुगां नूं सामने रख, अपने कीते हुए बोलां नूं एक पासे रख के वेख और एक पासे साडे शरीर दा हाल वेख। जे इन्ना भी फर्क होवे ते कह दे हे अर्जन देव तू आख्या कुछ होर है, तेरी कथनी कुछ होर सी ते तेरी करनी विच फर्क है। आखू सतनाम श्री वाहिगुरु कहन तो भाव नाम मन नूं ठंडिया कर दिंदा है। नाम जपन वाले दा मन ठंडा हो जांदा है। उहदे तन नूं कोई जिन्ना मर्जी तपाई जावे गुरु खालसा जी उहदा मन नहीं जे तपदा। इन्ना नाम जपन दे नाल मन ठंडा हो जांदा है। गुरु अर्जन देव पातशाह जी का जीवन सच्चे पातशाह जी का उचारण किया होया सुखमनी साहब का पाठ इंज चानन का मनारा है। इसलिए गुरु खालसा जी जिहड़ा वाहिगुरु गुरु मंत्र की कमाई करता है ना उहदा मन ठंडा हुंदा जी। उहनूं लोक विच जिन्ने भी पदार्थ ने उह मिलदे ने पर लोक दे विच उहनूं मुक्ति प्राप्त हुंदी है। लोक ते परलोक उहदा सुहेला हो जांदा है। दुनिया की कोई भावना नहीं, दुनिया की कोई कामना नहीं जिहड़ी नाम जपन वाले की पूरी ना हुंदी होवे। नाम जप के वेखो हरेक भावना तुहाडी पूरी होवेगी, हरेक कामना नूं गुरु खालसा जी वाहिगुरु भाग लावेगा। दोष साडे विच ही है, असी एकाग्र होके नाम नहीं जपते। असी गुरु खालसा जी नाम जपन वल ध्यान नहीं दिंदे। असी बाबे नानक नूं हाजर नाजर जान के नाम नहीं जपते। ये नहीं जानते कि सदा अंग संगे अपंगं विभूते। जिदन ए जान लिया उदन बाबा नानक सदा ही साडे अंग संग होके साडे कारज सवारेगा। आओ गुरु खालसा जी महाराज दे अगे अरदास करिए, महाराज साडे हिरदे विच नाम दी कणी जगा, साडे हिरदे विच भावना दी कणी जगा, तां कि असी भावना दे नाल तेरी हजूरी विच आ सकीए और भावना दे नाल तेरे उचारण कीते हुए बचना नूं कथा रूप विच सरवण कर लाहे उठा सकीए। आओ मन दियां बिरतियां नूं करिए एकाग्र, जतन करिए जो दसवें पातशाह गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज आप जी ने यह जफरनामा उचारण किया है ते इसका बख्यान आपां कई दिनों तो सरवण करते आ रहे हां। आओ अज भी गुरु खालसा जी मन दियां बिरतियां नूं एकाग्र करके साहबां दा जो ये कलाम है तिसदा वख्यान सरवण करिए उचारण करिए। सतनाम श्री वाहे गुरु, सतनाम श्री वाहे, सतनाम श्री। गुरु गोबिंद सिंह जी औरंगजेब बादशाह नूं चमकौर दा हाल सुनाउंदे पए ने। महाराज साहिब जी कहंदे ओड़क दोनों पासियां तो सूरमियां दे बहुते जख्म होए, कईआं नूं तीर वजे, कईआं ने तोपां दे गोले सहार ना कीते। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे दोनों पासियां तो जिहड़े सूरमे सन उन्हां ने जल्दी दे नाल बड़े दुख सहारे, बहुते जख्म उन्हां दे शरीर उपर होए और बहुते सूरमे दोनों पासियां दे सिख भी और तुरक भी औरंगजेब जंग दे मैदान दे विच शहीद होए। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे चमकौर दी गढ़ी दे विच तीरां दी वर्खा होई,
और बंदूकां दियां गोलियां एदां वरियां जिवें बदलां दे विचों मींह वरदा है। महाराज ने जो अखां नाल वेख्या और जिवें कर कमलां दे नाल तीर चलाए उहदा हाल औरंगजेब नूं दसदे पए ने। औरंगजेब तू ते उत्थे हाजर नहीं सी, मैं ते हाजर सां। चमकौर दी गढ़ी विच तीरां दी वरखा होई, बंदूकां तो बहुतियां गोलियां चलियां। एदां जापदा सी जिवें चमकौर दी गढ़ी दे विच गोलियां दा मींह पैंदा पिया होवे। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे औरंगजेब सूरमियां दा लहू डुल्ला और सूरमियां दे खून दे नाल जमीन दा रंग लाल हो गया। किवें लाल हो गया? जिवें पोस्त दे लाल फुल पए हुंदे ने, आखो सतनाम श्री वाहे, इदां जमीन लाल हो गई। सूरमियां दा खून ही खून बिखरिया पिया है। औरंगजेब शर्म कर, जे तू अपनियां फौजां ना ना भेजदा ते इन्ना खून खराबा नहीं सी होना। चमकौर दी गढ़ी दे विच सूरमियां दे सिरां दा, सूरमियां दियां बाहवां दा, लत्तां दा ढेर लग गया। आखो सतनाम श्री वाहे, किन्ना कु खून खराबा होया होवेगा। सिरां दा गुरु खालसा जी ढेर लग गया, लत्तां दे ढेर लग गए, बाहवां दे ढेर लग गए, उंगलां दे ढेर लगे होए। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे मैं अपनी अखां नाल वेखे। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे जंग दा मैदान पोलो दा मैदान बन गया। एक पोलो दी खेड हुंदी है, घोड़ियां दे उपर चढ़ के ते हत्थां विच खुंडियां जिहां बड़ियां हुंदियां ने, ते एक गेंद हुंदी है ते ओह खुंडियां मार मार के ते ओह गेंद दे नाल खेड खेडदे ने। महाराज कहिंदे ओह जंग दा मैदान नहीं रहा, उत्थे सूरमियां दियां खोपड़ियां दे नाल खेड खेडनी शुरू कीती। खोपड़ियां नूं ओह मार मार के ना बरछे भाले इधर उधर जंग दे मैदान दे विच भजाई फिरदे हन। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे जंग दे मैदान दे विच इन्ने तीर चले, इन्ने कमान टुटे, तीरां दी ते कमानां दी इन्नी आवाज जंग दे मैदान दे विच पैदा होई। मानो सारे संसार दा रौला गौला ही कट्ठा हो गए ते जंग दे मैदान दे विच जिवें आ गया होवे। आखो सतनाम श्री वाहे। महाराज कहिंदे इन्ना रौला पिया तीर चलन दा ही, छू छू करदे तीर चलदे। सूरमे जदों कमानां दी तंदी खिंचदे ने कमान टुटदे जांदे ने, तड़क तड़क दी आवाज एदां आउंदी जिवें सारे जहान दा रौला कट्ठा होके चमकौर दी गढ़ी च आ गया होवे। इन्ना रौला उत्थे पै रिहा सी। महाराज साहिब जी कहिंदे एक ते रौला तीरां दा सी ते दूजा तीर चलाउण वाले मन विच कपट धार के जेड़े तेरे सूरमे तीर चलाउंदे पए सी उन्हां दे जय अली दे नारे उठ रहे सन। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे जेड़े वड्डे वड्डे सूरमे सन ओह ते इन्नी आवाज सुन के बौंदली गए, इन्ना शोर शराबा उत्थे हो रहा सी, इन्नियां उत्थे कूकां गुहारां वज रहियां सन। जेड़े वड्डे वड्डे सूरमे सन उन्हां दी ते अकली मौ हो गई, पता ही नहीं लगदा किसे नूं किहड़ा अपना है किहड़ा पराया है। एक पोह दी ठंड उत्तों अंधेरे रात और उधरों इन्ना शोर शराबा वड्डे तो वड्डे सूरमियां दी अकल बाओ हो गई। औरंगजेब दस ऐसे युद्ध दे मैदान दे विच
साढ़े चाली सूरमे की मरदानगी विखाल दे आखो सतनाम श्री वाहे गुरु। तेरिया दस लाख फौजां दे दंद ते खटे कर दिते, होर दस उरंगिया साढ़े चाली की कर दे। कई दिनां दे भुख दे मारे होए, जंग दे लताड़े होए, ठंड दे नाल मुरझाए होए, और बेखबरे ही उन्हां दे उपर दस लाख फौजां ने आके धावा बोल दिता ते उन्हां ने अगों दंद ते खटे कीते तेरिया फौजां दे। आऊ ते लाए सिरां दे उंगलां दे बाहां दे डेलियां दे ढेर ते लाए, दस होर की चाहना सा साडियां फौजां तो, होर चाली सिंह की मरदानगी विखाल दिंदे। शर्म कर, ओ चालियां दे उपर तू बेशुमार फौज चढ़ा के केड़ा तू दानताई वाला काम कीता है, केड़ी तेरी सूरमताई है, की तू मरदानगी विखाली है। ओ चालियां बंदियां ते दस लख चढ़ा के लै आ, कोई तोल बनदा सी, फिर रब साडे वाले होया और असा ने तेरिया दस लख फौजां नूं मूंह तोड़वा जवाब दिता। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे फिर दिन हुंदा ते तां वी इह गल गिण लैंदे कि तुसी उच्चे थां सी ते मेरिया फौजां नीवें थां सी, और उत्तों वेख वेख के तुसी मेरिया फौजां नूं निशाने ला ला के कोया है। महाराज कहिंदे सूरज ते डुब्बा होया सी, रात दा अंधेरा वेला सी, असी भावें उच्चे थां सां भावें नीवें थां सां, सानू केड़ियां तेरियां फौजां दीदियां सन। हां चंद्रमे दी थोड़ी जी लो जरूर सी, क्योंकि महाराज सच बोलदे पए आ, कहिंदे चंद्रमे दी थोड़ी जी लो सी, ओ आसमान विच हैगा सी, ओदे चानण दे नाल असां ने निशाने जरूर दागे ने, पर उन्हां नहीं पता लगा ਵੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੇ ਵੱਡੇ ਜਰਨੈਲ ਖਲੋਤੇ ਨੇ, ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੀ ਪੈਦਲ ਫੌਜ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੇ ਘੋੜ ਸਵਾਰ ਨੇ, ਕਿੱਥੇ ਤੇਰੇ ਹਾਥੀਆਂ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਅੰਦਾਜੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੇਰੇ ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਜਰਨੈਲ ਸਾਡੇ ਚਾਲੀਆਂ ਨੇ ਝਟਕਾ ਝਟਕਾ ਕੇ ਸੁੱਟੇ ਹਨ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਔਰੰਗਜ਼ੇਬ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਜਾਣਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪਾਕੇ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਸਹੁੰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਯਕੀਨ ਕਰਦਾ ਏ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਸਹੁੰ ਖਾਵੇ ਤੇ ਮੁੱਕਰ ਜੇ ਨਾ, ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਏ ਔਰ ਯਕੀਨੀ ਬਣ ਕਰਕੇ ਫਰੇਬ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲੈਂਦਾ ਏ, ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਏ ਨਾ ਉਹ ਫਿਰ ਉਸ ਯਕੀਨੀ ਨੂੰ ਰਾਹ ਵਿਖਾਲਦਾ ਏ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਜਾਣਦਾ, ਔਰੰਗਿਆ ਤੂੰ ਸਹੁੰ ਖਾਧੀ ਤੇ ਮੁੱਕਰ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸਹੁੰ ਤੇ ਯਕੀਨ ਕੀਤਾ ਔਰ ਰੱਬ ਨੇ ਗੈਬੀ ਹਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਰਾਹ ਵਿਖਾ ਲਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਦਾ ਘੇਰਾ ਤੋੜ ਕਰਕੇ ਹਨੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਾ ਕਰਕੇ ਦੀਨੇ ਕਾਂਗੜ ਦੀ ਧਰਤੀ ਉੱਪਰ ਆ ਉਪੜਿਆ। ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਜਾਣਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਸਹੁੰ ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰੇ ਰੱਬ ਵੀ ਉਹਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਦਾ ਏ, ਉਹ ਸੱਚੇ ਦੀ, ਉਹ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ, ਉਹ ਗਰੀਬ ਦੀ, ਤੇਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੇਰੀ ਸਹਾਇਤਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸਹੁੰ ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰਕੇ ਦੀਨੇ ਕਾਂਗੜ ਵੱਲ ਤੁਰਿਆ, ਤੂੰ ਸਹੁੰ ਤੋਂ ਮੁੱਕਰ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਉੱਪਰ ਹੱਲਾ ਬੋਲਿਆ ਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨਰੰਗਿਆ ਸ਼ਰਮ ਕਰ, ਓਏ ਸ਼ਰਮ ਕੋਈ ਹੈਗੀ ਹਿਜਾ ਤੈਨੂੰ ਕੋ ਲਾਹਨਤ ਹੈ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਵਾਲ ਵੀ ਨੀ ਤੂੰ ਪੁੱਟ ਸਕਿਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਐ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਨਾ ਪੇ ਚੀਦ ਮੂਏ, ਮੂਏ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵਾਲ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਰੋਮ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਵਾਲ ਵੀ ਨੀ ਤੂੰ ਪੁੱਟ ਸਕਿਆ, ਉਹ ਤੇਰਾ ਤੀਰ ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ
खरोंट भी नहीं मार सकिया। मेरे तन नूं की दुख देना सी, तू ते मेरा वाल भी नहीं पुट सकिया। तेरे तीर दे नाल मेरे शरीर नूं एक रगर भी नहीं लगी, एक वाल भी नहीं पुट सकिया मेरा। ओए 10 लाख दियां फौजां लैके आया सां, वड्डा जरनैल तू बनिया फिरदा सैं। रंगिया शर्म कर, तू 10 लाख फौजां दा घेरा पाया सी, मेनू ओ खुदा तेरे घेरे विचो बाहर कढ के लै आया। ओ तेरियां फौजां दे चक्कर व्यू तोड़ दिते ओ खुदा ने। गुरु खालसा जी 10 लाख फौजां दा चक्कर व्यू सी, पहलों पैदल सन, उन्होंने गोल कतारा बनाया सी, ओदे तो पिछो घोड़ियां वाले खलोते सी, ओदे ते पिछे हाथियां वाले ऐ चमकौर दी गढ़ी दे दुआले दुआले। फिर गुरु खालसा जी रथां वाले, फिर तोपां वाले 5-6 चक्कर व्यू बनाए सी। महाराज कहिंदे तेरियां फौजां दे चक्कर व्यू तोड़ करके मैनू खुदा चमकौर दी गढ़ी विचों बाहर कढ के लियाया। ओए एक वाल भी नहीं पुट सकिया तू मेरा, ओ मेरे शरीर दे उपर एक रगड़ भी नहीं ला सकिया तू। शर्म कर, वे खुदा ने मेरी मदद की, मैं सच्चा सा ता ही मेरी खुदा ने मदद की है ना। गुरु गोबिंद सिंह जी कहंदे नुरंगिया मैं नहीं सी जानदा भी तू एहो जिहा मर्द है, करके बचने ते ओ बचन नूं तोड़ देवेगा, मैनू नहीं सी पता। मैं ते समझदा सा भी औरंगजेब तख्त दा मालिक है, मर्द होवेगा, बचन करके बचन नूं तोड़ेगा नहीं। ओ तू ते पैमा शिकन बचन तोड़न वाला निकलिया, ओ बचन करके ओ बचन नूं तू तोड़ दिता, कसमां खा के ते तू मुकर गया। औरंगजेब मेरे ख्यालां विच तू ते दौलत दा पुजारी है, दौलत वास्ते तू सब कुछ कीता है, अपने ईमान नूं तू पिछे कर दिता है ते दौलत नूं तू अगे कर लिया है। ओ रब तेरा सहाई नहीं होवेगा, रब उदों सहाई हुंदा जे जदों आपां दौलत नूं पछां कर दिंदे आ ते अपने धर्म नूं गांह कर लैंदे आ। जदों गुरु खालसा जी आपां धर्म नूं पछां सुट दईए ना ते दौलत नूं पैसिआं नूं रुपईआं नूं गांह कर लईए, फिर खुदा भी बांह नहीं जे फड़दा। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे मैनू नहीं सी पता भी तू इहो जिहा धर्मी है, तू इहो जिहा मर्द है कि दौलत दे पिछे लग करके धर्म नूं पिछे सुट देवेगा, जे मैनू पता हुंदा ते मैं तेरे ते यकीन ना करदा। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे नरंगिया अपने सामने अपनियां खामियां करके वेख, ओ तू ते इन्ना गिर गया ना अपने धर्म नूं ही पाल सकिया ते ना अपने धर्म दे विच वड्डा ही हो सकिया। आखू सतनाम श्री वाहिगुरु। दो चीजां हुंदियां जी, एक धर्म नूं पालना, एक धर्म दे विच वड्डा संत अवतार गुरमुख महापुरख पैगंबर होना। औरंगजेब अपने आप नूं इमाम प्रस्त कहिंदा सी, ओह कहिंदा सी जिन्ना मैं अपनी शरह च पक्का है एडा पक्का कोई नहीं। फिर ओह कहिंदा सी जिन्नी देन इस्लाम धर्म नूं मेरी है होर किसे नूं नहीं। ओह अपने हत्थां दे नाल पाके कुरान शरीफ दियां पोथियां लिखदा सी और लोगां नूं दिंदा सी, मक्के दी जियारत करदा सी, अपने पैगंबरां वास्ते गुरु खालसा जी जकात दिंदा सी, अपने धर्म वास्ते हार हरेक राह अख्तियार करदा सी भी साडा धर्म किवें वधे किवें फुले। महाराज कहिंदे ना ते तू धर्म दे विच वड्डा पैगंबर वड्डा संत वड्डा रहबर बन सकिया ते ना ही तू अपने धर्म नूं पाल सकिया, क्योंकि सहु खा के मुकर गया। बंदे दी एक गलती बंदे नूं गुरु खालसा जी कोआं पछां सुट दिंदी है,
यह धर्म का मार्ग योजा है। इस वास्ते गुरु खालसा जी कदे मान नहीं करना चाहिदा भी मैं वड्डा धर्मी है। गुरबाणी विच लिखिया एक कबीर गर्व ना कीजिए रंकना सिया कोई अजो सो नाओ समुंदर मैं क्या जानो क्या होए गरीब वाल वेख के हसो ना ते अपने गुणा दा कदे मान ना करो। जिन्ना चिर गुरु खालसा जी बेड़ी समुंदर दे विच है पता नहीं की हो जाना है कदों साडा पलटा लग जाना है पता नहीं है। भगत जी नूं वेसवा ने आख्या सी ना ओ भगता तेरी दाढ़ी दे नालो ते मेरी कुत्ती दी पूछ चंगी है ते ओ महापुरख लंघ गए सी ते जदों उन्हां महापुरखां दा अंतला वेला आया सी उन्होंने आख्या भी जाओ वेसवा नूं सद के लियाओ ते जेड़े ओ महापुरखां नूं मनन वाले सन भगत जी नूं मनन वाले सन उन्हां मन च शंका कर लिया भी असीं ते पूरन पुरख गिणदे सां ते मरन वेले वेसवा नूं इह को गल अटपली जी जापदी है। जदों वेसवा आई ना कोल ते महापुरख ने अपनी दाढ़ी फड़ के आख्या कह लगे वेसवा अज तेरी कुत्ती दी पूछ दे नालो साडी दाढ़ी चंगी हो आ जवाब अज ही हो उधर नहीं सी दिता पता नहीं सी भी बेड़ी ऐ ना हो जवे जे जवाब दे दिंदे ते पता नहीं समुंदर दे विच बेड़ी ऐ हो जांदी हुण जित के चले हैं हुण जवाब दिता है। कहण तो भाव कदे मान ना करिए पता नहीं गुरु खालसा जी वड्डे वड्डे डिग पैंदे जी ए मार्ग ही इहो जिहा है। ए है कीड़ी मार्ग कीड़ी रुख ते चढ़दी जांदी होवे ना पता नहीं किन्नी बार डिगदी है ते किन्नी बार चढ़दी है चढ़िया जाना के नहीं चढ़िया जाना ए कीड़ी मार्ग है धर्म दा मार्ग। गुरु गोबिंद सिंह जी कहंदे ओ निरंगिया तू ना ते अपने धर्म नूं ही पाल सकिया ते ना धर्म दे विच वड्डा रहबर बन सकिया ना ते तू खुदा दी पछाण कीती मोहम्मद मोहम्मद करदा है मोहम्मद ते यकीन ते रखिया ना फिर कादा तू मोहम्मद दा होए मोहम्मद ते यकीन ते कोई ना रखिया ओदी कसम खा के मुकर गया। जे तू मोहम्मद दा पक्का हुंदा ना कसम खा के ना मुकरदा ओ मैं बाबे नानक दा पक्का ही जे लोके भी कसम खादी हुंदी ते तां वी ना मुकरदा तू कसम खा के मुकर गया है। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे ओ रंगिया तैनू धर्म दी गल दसा धर्मियां दी की निशानी हुंदी है जेड़े बंदे धर्म नूं पालन वाले अपने आप नूं धर्मी अखवाउण वाले हुंदे ने अपने कीते हुए बचन तो रता जिन्ना भी अगे पिछे नहीं हुंदे आखो सतनाम श्री वाहिगुरु ए बचन तुसी भी चेते कर लो। गुरु गोबिंद सिंह जी का बचन है मैं प्रधान जी नूं बेनती करदा ए बचन लिख के अर्थ लिख के गुरुद्वारे साहब लगाओ। महाराज साहब जी ने धर्मी बंदे बारे दसिया हरा कस के ईमा परस्ती कुनद ना पैमा खुद शपेश उपस्ती कुनद धर्मी बंदे दी निशानी ए धर्मी बंदा अपने कीते हुए बचन तो रता भी अगे पिछे नहीं हुंदा ओनू धर्मी कहिंदे ने। गुरु ग्रंथ साहिब जी दे विच लिखिया सूरबीर बचन के बली जिहड़े सूरबीर हुंदे ने ओह बचना दे पक्के हुंदे ने। जिहड़ा धर्मी बंदा हुंदा है गुरु खालसा जी ओह बचन दा पक्का हुंदा है उहनां दे मुख विच वी सच हुंदा जे ते उहनां दे मन विच वी सच हुंदा जे ए नहीं कि अंदर कोड़ है ते मुंह तो मिठियां मिठियां गल्लां करदे ने ए नहीं अज गल आ कर दिती ते कल नूं उहनां ने अपने बोल तो अपने कौल तो मुकर जाना है। गुरु खालसा जी रग कुल रीत यह चल आई प्राण जाए पर बचन ना जाई ए वड्डियां दी रीति है
प्राण चले जान पर वो बचन तो अगे पिछे नहीं होंगे। गुरु गोबिंद सिंह जी ये गल कहिंदे ने, कहिंदे मैं तो सुनिया है कि जेडे धर्मी बंदे हुंदे ने ओ अपने कीते बचन तो अगे पिछे नहीं हुंदे। ओ रंगिया तू कादा धर्मी आ, ओए गल्लां ते कुछ होर कीतियां ते करके तू होर कुछ विखा दिता। गुरु गोबिंद सिंह जी कहिंदे तेरे वर्गे अजिहे बंदे उपर रब भी जरा जिन्ना यकीन नहीं करदा। आखो सतनाम श्री वाहिगुरु, मैं की यकीन करा, रब भी नहीं यकीन करदा तेरे वर्गे बंदियां दे उपर। ओ तू कादी कुरान दी कसम खादी है और कादा तेरा रब दे उपर यकीन है। ओ तू ते रब दे घरों भी कच्चा हो गया, दुनिया की निगाह विच भी कच्चा हो गया और मेरी निगाह दे विच भी कच्चा पै गया है। गुरु गोबिंद सिंह जी कहंदे जो कसमे कुरान सद कुनद इख्तियार, कहंदे भावे हुण तू सैकड़े कसमां इख्तियार कर मेरे अगे लेलड़ियां कड के आख भी मैं हजारां सैकड़े कसमां खांदा है, मेनू माफ कर दियो जा औरंगाबाद चल के आ जावो। गुरु गोबिंद सिंह जी कहंदे मेनू रता जिन्ना भी तेरे उपर यकीन नहीं आउंदा। आखो सतनाम श्री वाहे, हुण ते भावे तू सैकड़े कसमां खा एक बार बंदा यकीन गवा लवे गुरु खालसा जी बाद विच यकीन बनाउणा बड़ा औखा जी। महाराज कहंदे हुण तेरे ते यकीन नहीं आमदा। गुरु गोबिंद सिंह जी कहंदे औरंगिया हुण ते इक्को ही गल है, हुण जे तैनू मेरे ते यकीन है ना, मैं तैनू कहिना भी मेरे कोल चल के आ, तैनू मेरे उपर जेकर हुण यकीन है ते लक बन के मेरे सामने आ जा, फिर तेरे नाल मैं गलबात करांगा और मसले नूं सुलझावांगा। सो गुरु खालसा जी एदा गुरु गोबिंद सिंह जी ने औरंगजेब बादशाह नूं लानता पाईया और लानता दा मारिया जहान तो कूच कर गया। जदों गुरु खालसा जी औरंगजेब दी जान निकली ना ते ओदी धी सी जेब निशां, उन्ने ओदा आसन फोलिया, जदों ओदी अर्थी उठी ओदा जनाजा तुरिया, क्योंकि धियां नूं हुंदा ए भी अबू दी मापिया दी कोई ना कोई निशानी लभ जावे। जदों उन्ने गुरु खालसा जी वेख्या ना ते उन्हों सराहणे दे थल्यों अपने बाप दे लिखे हुए कुछ दसखती पन्ने लभे, उन्ने पढ़े, औरंगजेब ने लिखिया सी ए मैनू चाहण वाले हो मेरा इतिहास ना लिखियो, ए उहदा बोल सी अंतम बोल, जे इतिहास लिखना होवे ते गुरु गोबिंद सिंह दा लिखियो। फिर आपे ही सवाल करदा भी मैनू चाहण वाले हो मैनू पुछोगे भी मेरा इतिहास क्यों नहीं लिखना ते गैर गुरु गोबिंद सिंह दा इतिहास क्यों लिखना, फिर उत्तर दिंदा इतिहास हारियां दा नहीं लिखिया जांदा इतिहास जितियां दा लिखिया जांदा। ये आखो सतनाम श्री वाहे, मैं जित के भी हार गया ते गुरु गोबिंद सिंह सब कुछ गवा के भी अपने कौलां दे विच खरा उतर के जित गया है। जेड़े उन्हें बचन कीते उन्हां बचना ते खरा उतरिया, मैं बचना ते खरा नहीं उतर सकिया। उन्हें दूजा बचन लिखिया, वो कहिंदा मैनू चाहण वालिओ मेरी कबर शहर तो दूर बनायो और मेरी कबर दे उपर चिराग ना जगायो, मेरी कबर पक्की ना बनायो। उन्हें एक बोल लिखिया कहिंदा मेरी कबर दे लागे रुख ना लायो,
क्योंकि मैं शमयानिया दे थले बह के कोई अदल दा न्याय दा काम नहीं कीता। मेरी कबर नूं भी कोई हक नहीं भी वह रुकां दी ठंडी शाम आने आखो सतनाम श्री वाहे चिराग ना जगायो। तीजा उन्हें बोल लिखिया उन्हें खुदा दे अगे तरला जा मारिया कहिंदा ए मेरे मौला किसे नूं बादशाह ना बनावी क्योंकि बादशाह वर्गा बदबख्त इंसान कोई नहीं हुंदा। जिहदे बदबख्त भाग होना उन्हों रब बादशाह ही दिंदा है। बददार हुंदा है भैड़े ते बख्तदार हुंदा भाग। जिहदे मंदे भाग होना रब उन्हों बादशाह बनाउंदा है। कहिंदा मैनू बादशाह ना ऐ मेरे मौला किसे नूं बादशाह ना बनावी क्योंकि बादशाह वर्गा बदबख्त इंसान कोई नहीं हुंदा। आखो सतनाम श्री वाहे जिहदे भाग फुटदे आ रब उन्हों बादशाह बना दिंदा है। सुखमणि साहब दे विच लिखिया सगल श्रेष्ठ को राजा दुखिया हर का नाम जपत होए सुखिया लाख करोड़ी बंधन पर है हर का नाम जपत निस्तर है। नाम जपन दे नाल तरीदा जी बड़े बड़े राजे भी गुरु खालसा जी जहानों दुखी हो गए गए ने केड़ा उन्होंने सुख भोगया है। किसे नूं कलंक लग गया कोई गुरु खालसा जी खाली हाथ तुर गया किसे ने जुल्म कीते दुनिया दे उपर जेड़ा सेवादार बन के सेवा करदा है ना जहान दे विच भावे वह राजा होवे भावे वह जथेदार होवे भावे गुरुद्वारे का ग्रंथी होवे ते भावे आम तुहाडे वर्गा सिख होवे वह बाजी जित के जांदा जी। सेवादार बन दी लोड़ है। जे किते महाराज कोई पदवी दवे भी ना सेवादार बनी नवाब कपूर सिंह जी गुरु खालसा जी उन्हां दा जीवन चेते करिए आम गुरु के सिख सन ते जदों बंदा सिंह बहादुर दे उल्ट होई ना सरकार ते उस वक्त दो जथे हो चुके सन एक तत् खालसा एक बंदई खालसा ते सरकार ने सोचा भी बंदईयां नूं खत्म कर लईए ते तत् खालसे नूं ठंडिया कर लईए ए ना बंदियां दे हक च आउण। उन्होंने चाल खेडी और जंबर एक पाकिस्तान दे विच पिंड है इलाका है उत्थों दे शबेग सिंह शहबाज सिंह दोनों ही प्यो पुत होए ने उन्होंने दे हथी गुरु खालसा जी उन्होंने परवाना लेके ते शाही खिलत भेजी जिवें आ कुड़ती पाई है ना मैं अपने गल इन वासकट कहिंदे अजकल एदा दी शाही पोशाक हुंदी सी चोले वांगू लम्मी जी ते बाहां हुंदियां सी ते उत्ते कढ़ाई कीती हुंदी सी उहनू कहिंदे सी शाही खिलत शाही पोशाक। जिहड़ा बादशाह हुंदा सी उहदे गल उह पोशाक पाई हुंदी सी निशानी हुंदी सी भी इह कोई नवाब है कोई बादशाह है कोई चौधरी है उहदे गल पाई जांदी सी ते उहनां ने भेजी पोशाक जकरिए ने भी ए गुरु खालसा जी तुहाडे नाल साडी सुलाह है ते तुहानू असी इलाका दे दिने हैं तुसी लुटमार बंद कर दिओ इलाके विच रहो ते रह करके अमन अमान दे नाल अपने दिन बतीत करो। गुरु के खालसे नू जदों आख्या भी नवाबी आई है ते पंथ प्रकाश विच रतन सिंह भंगू लिखदा खालसे ने अगों पैर दी नोक दे नाल जुत्ती दी नोक नाल ठुकराती कहिंदे असी ते हने हने दे पातशाह हुन्ने आ असां नवाबी तो की लैणा है गुरु गोबिंद सिंह ने सानू पातशाह बनाया है एक पातशाह थले दा रैंक लवे हना कहिंदे आ गुरु खालसा जी घोड़े दी काठी हुंदी आ ना ते काठी दे अगे तां नूं वधिया हुंदा है ते उहदे नाल बन भी लैंदे आ कोई चीज ते शरीर भी है जिवें कुर्सी ते टिकिया टिकिया रहिंदा मगरले बन्ने भी बनिया हुंदा जिवें कुर्सी नूं नहीं हुंदा आसरा जिहा उहनूं हन्ना कहिंदे आ। हन्ने तों भाव काठी दा उह कहिंदे घोड़े दी काठी ते बैठे असीं पातशाह हैं
दसवें पातशाह ने सानू पातशाहियां दित्तियां ने हन्ने दियां, असां नवाबी तो की लेना है। उदों गुरु खालसा जी दीवान दरबारा सिंह जी, नवाब कपूर दीवान दरबारा सिंह जी, बाबा दीप सिंह जी, बाबा बनोद सिंह जी, ये पुराने गुरु के सिख सारे जिहड़े महाराज दे नाल रहे ओ हाजिर सन। उन्हां विचार कीती भी नवाबी आई आ, बोलनी नहीं चाहीदी, किसे सिख नूं दे दिंदे आ। नवाब कपूर सिंह घोड़ियां दी लिद हटाउंदा पिया सी, लिद हटाउंदा ऐ लिद हटाउंदा पिया सी, ते इशारा होया भी चलो ओ कपूर सिंह नूं दे दिंदे आ। मारडू जिहा सिख सी, कमजोर जिहा सेवादार सी, उहदे वल लेके गए। उन्हें हाथ जोड़ के आख्या खालसा जी मैं इन्ने जोगा नहीं। उन्हें कहा जी नहीं ये ले लो, तुहानू लैनी पैनी है, पंजा दा हुक्म है। जदों जोर पाया तो पंजा सिंघां दी गल आ गई ना, फिर हाथ जोड़ के आख्या ऐ गुरु खालसा जी तुहाडा हुक्म सिर मत्थे, पर बेनती है भावें मैनू खिलत दे दिओ भावें नवाबी दे दिओ, पर मेरे तो सेवा ना खोयो। आखो सतनाम श्री वाहे, आ भौड़ा ना खोयो, मैं घोड़िया की लिद हटाउनी है, लंगर विच जूठे भांडे मांजने है। ये ना आखियो भी हुण तू जथेदार बन गया है ते हुण तू बाटे विच खा ते बाटा तेरा असी मांजदे हां, नहीं असी सेवादार बन के रहना। इहो जी गुरु खालसा जी नवाबी, इहो जी सेवादारी, इहो जी गुरु खालसा जी चौधर साडे गुरु के खालसे दे पास रही है। महाराज साहब जी ने कृपा करी है, गल करनी भी पैंदी है ना भी करनी पैंदी है, भी साडे प्रधान जी भगवान सिंह जी महाराज ने इन्हां ते भी इहो जी बख्शिश कीती है कि नमाणे बन के गुरु खालसा जी गुरु घर की सेवा च लगे रहना, और अपने मन विच इहो जिहा मान ही ना रखना भी मैं कोई इथों दा प्रमुख सेवादार है जां मैनू प्रधानगी है। ए गुरु खालसा जी गुरु कृपा करे तां इवें मन नीवा हुंदा है, तां धूड़ बनिया जांदा है। ते महाराज दे बचन भी है भी जिहड़ा मन नीवा करके रखेगा, जिहड़ा रेन बन के रहेगा, उहनू मैं सारे सुख देऊं। ते जे कोई राजा बने ते सगल श्रेष्ठ को राजा दुखिया, हर का नाम जपत होए सुखिया। नरंगे तो वड्डा किसे ने राजा नहीं बन जाना, किड्डा वड्डा राज भाग सी, गर्क हुंदा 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 कित्थे गर्क हो गया। औरंगाबाद गए सां, कबर है उत्थे कोई जांदा नहीं, जिहड़ा उत्थों दा निजामिया ना प्रबंधक उहदी असीं भर के लियाए वीडियो, उह कहिंदा मैं तुहानू सिखां नूं अपील करनी चाहुंदा कि थोड़ा बहुता चंदा दिया करो ਤਾਂ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਲੰਗਰ ਪ੍ਰਬੰਧ ਚੱਲ ਸਕੇ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਅਪਲੋਡ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੇ ਧਰਮ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਏ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰੀਏ ਕਿਸੇ ਦੀ ਤੁਹੀਨ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਕੱਢ ਹੀ ਦੇਣ ਵੀ ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਬੋਲੀ ਹੈ, ਤੇ ਵਿਚਾਰਾ ਰੋਟੀ ਤੇ ਲੱਗਾ ਏ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਭਾਵ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਇਹ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨਿਮਰਤਾ ਦਾ ਮਾਰਗ ਚਲਾਇਆ ਹੈ, ਹੱਕ ਸੱਚ ਦਾ ਮਾਰਗ ਚਲਾਇਆ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਸੱਚ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਉਹਦੀ ਦੋਨਾਂ ਜਹਾਨਾਂ ਚ ਜਿੱਤ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਤੋਂ ਥਿੜਕੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਵੀ ਡੁੱਬਾ ਤੇ ਗਾਂ ਵੀ ਡੁੱਬਾ। ਸੋ ਇੰਨੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਿਓ, ਹੋਈ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਦੀ ਖਿਮਾ। ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੇਰ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਥਾ ਆਪਾਂ ਮਈ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਇੱਥੇ ਫਿਰ ਦੀਵਾਨ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸ਼ੇਰ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਹਕਾਇਤ ਦੇ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਵਿਚਾਰ ਲਵਾਂਗੇ। ਕੱਲ ਨੂੰ ਐਤਵਾਰ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ, ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਪੁਰਬ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਵਿਸਾਖੀ ਮਨਾਵਣੀ, ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਜਿਵੇਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਖੰਡੇ ਬਾਟੇ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਾਇਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੀ ਮਹਾਨਤਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣਾ ਕਿਉਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਕਣ ਨਾਲ ਕੀ ਕੁਝ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਕੱਲ ਦੇ ਵਿਖਿਆਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਵਿਚਾਰਾਂਗੇ। ਹੋਈ ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਦੀ ਖਿਮਾ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ।
ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।